भारतीय जेम्स स्कूल शिक्षा के प्रमुख अमरीश चंद्रा पटियाला चौरा रोड स्थित जेम्स पब्लिक स्कूल पहुंचे। स्कूल प्रिंसिपल डॉक्टर मंजरी तेजपाल की ओर से उनका जोरदार स्वागत किया गया। इस अवसर पर मिस्टर चंद्रा ने स्कूल के क्लासरूमों का मुआयना किया। स्कूल में दी जाने वाली शिक्षा के बारे में जानकारी भी हासिल की। उन्होंने गेम्स प्रतियोगिता में मेडल हासिल करने वाले बच्चों की हौसला अफजाई की और स्वच्छता को ध्यान में रखते हुए चंद्रा जी ने पौधे भी लगाए। स्कूल की व्यवस्था को देखकर स्कूल के प्रिंसिपल डॉक्टर मंजरी तेजपाल की सराहना भी की। ग्रुप प्रेसिडेंट हूँ। बहुत से स्कूल बहुत जगह मैंने देखे हैं, इंडिया में देखे हैं, इंडिया के बाहर देखे हैं। एक जो पर्टिकुलर चीज़ मेरे को इस स्कूल की बहुत अपील करते हुए मैं फर्स्ट फ्लोर पे गया था, लाइब्रेरी से बाहर खड़े होकर देख रहा था, वो ये कि ये एक बिल्कुल रूरल सेटिंग में एक स्कूल है जो कि दो तीन चीज़ दिखाती है। एक तो चीज़ दिखाती है कि अच्छे स्कूल के लिए को करने के लिए, चाहे वो जेम्स हो चाहे कोई भी हो, उसके लिए कोई ये कहीं उसका ये रूपरेखा नहीं हो सकती कि किन बड़े शहर में स्कूल आप कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ दिखाती है। दूसरी चीज़ ये कि उसकी वजह से कुछ कुछ कठिनाइयाँ भी होती ज़रूर है। तो चूँकि मैंने ऐसे बहुत से स्कूल देखे हैं, उन परिस्थितियों में जो जेम्स पब्लिक स्कूल पटियाला का परफॉर्मेंस है, स्टाफ को लेके, कैंपस के रखरखाव को लेके इन पर्टिकुलर, वो एक्सेप्शनल है। उस मामले में ये मैंने अपने विजिटर्स डायरी में भी लिखा है, वो एक्सेप्शनल है। तो उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होकर मैंने अपनी टीम को ये बोला है कि हम क्या चीज़ कर सकते हैं कि यहाँ की स्कूल की लीडरशिप को हम सपोर्ट कर सकें और बेटर चीज़ें हम इसमें कर सकें। तो उसके हिसाब से हमने नई रूपरेखा बनाई है जेम्स पटियाला की आने वाले 3 सालों में, खासतौर से इस साल की शुरुआत में। जैसे बास्केटबॉल कोर्ट की बात की हमने, कि पूरा अच्छा बास्केटबॉल कोर्ट करके पूरे ग्राउंड को अच्छा स्पोर्ट्स ग्राउंड बना के स्पोर्ट्स एकेडमी की फैसिलिटी जो चाह रही हैं बिल्कुल करना। एफिलिएशन ऑलरेडी अप्लाई हो चुका है, 2-2.5 महीने में एफिलिएशन हो जाएगा। तो ये बड़ी उपलब्धियाँ होंगी स्कूल के लिए। इसी पे हम लोग एम है और मैं ये मानता हूँ कि जेम्स की जितनी भी स्कूल्स हैं, लोकेशन वाइज सबसे डिफिकल्ट लोकेशन ये, रिजल्ट वाइज ये बाकी स्कूलों के बराबरी करेगा, ये इतना पोटेंशियल है इसमें। थैंक यू। स्नोर से सरोज प्रभाकर की रिपोर्ट, ATV न्यूज़।